ये रेगिस्तान कितना शांत लगता है ना, लेकिन हम तेरे जैसे संगम देख रहा, और जब तक सांस है ये दीवार कभी नहीं गिरेगी। हाँ, हर उठती रेत के साथ लगता है ना फर्रे जैसे कोई हमें देख रहा हो, लेकिन डरने का वक्त नहीं है, यही तो हमारी ड्यूटी है। आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें और बेहतर वीडियो बनाने की ताकत देता है। सर आज गर्मी बहुत ज्यादा है, खाना भी जल्दी खाना पड़ रहा है, हमारी ड्यूटी मुश्किल हो जाती है। समझता हूँ, लेकिन हिम्मत बनाए रखो जवान। दोस्तों, अगली वीडियो किस टॉपिक पर होनी चाहिए है आप तय करेंगे।